हाथ फ्रैक्चर है शायद। ये कांटे लगे, कांटे निकालो। घिस गया। जल्दी बैठ ऊपर बैठ। चलो गेट नंबर कौन सा है? पीपल गेट नंबर 215 पर एक यात्री ट्रेन से गिर गया, जिसे आरक्षक पूनम बिल्लोरे द्वारा अपने कंधों पर उठाकर इलाज के लिए हॉस्पिटल तक ले जाया जा रहा है। ट्रेन आ रही है।